अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अकील अली और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल पेट लवर 82। फ्रेंड्स, ये जो पेयर आप देख रहे हैं ये पेयर फॉर सेल है। फ्रंट ये जो फ्रंट पे बैठा हुआ है ये मेल है फ्रेंड्स, और जो पीछे है ये फीमेल है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा पेयर है ये फ्रेंड्स। ये पेयर फॉर सेल है। अगर किसी भाई को चाहिए हो तो वो हमसे कांटेक्ट कर ले और डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगा, आप हमसे व्हाट्सएप पे रब्ता कर लें। ये पेयर फॉर सेल है। माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी में है।